अस्सलामुअलैकुम फेसबुक के प्यारे लोगों। परफेक्ट चाय बनाने के लिए सबसे पहले 2 कप दूध लीजिए, उसे बॉईल करने के लिए रख दीजिए। जब आपका दूध बॉईल होने लगे तो उसमें 2 चम्मच चाय की पत्ती डाल दीजिए और आपके हिसाब से शक्कर डाल दीजिए। 3 मिनट के बाद आप अपने चाय नितार लीजिए और उसे बिस्किट या रस के साथ सर्व कीजिए। आपका गर्मा गर्म चाय विद परफेक्ट टेस्ट तैयार। और YouTube में जाके इस्लाम आम्बूर सर्च कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर नहीं भी जाना चाहते तो कोई बात नहीं, हमारे वीडियो को दूसरों तक शेयर कीजिए। वस्सलाम, आपका अपना इस्लाम आम्बूर।